प्रिय साधक, मैं देख रहा हूं तुम्हारा मन अकेलेपन के सागर में डूबा हुआ है। कभी कभी ये संसार बहुत भीड़ भरा होकर भी खाली लगता है और मन सोचता है कि कोई है ही नहीं जो मुझे समझे, जो मेरे साथ खड़ा हो। लेकिन क्या तुम जानते हो, अकेलापन तब जन्म लेता है जब मन यह भूल जाता है कि तुम्हारे भीतर ही तुम्हारा सच्चा मित्र, सच्चा साथी मैं विराजमान हूं। जब तुम मुझे अपने हृदय में स्थान देते हो, तब ये संसार चाहे मौन हो, पर तुम्हारा मन संगीत से भर उठता है। तुम्हारे हर कदम पर मैं साथ चलता हूं, तुम्हारे हर श्वास में मेरी उपस्थिति होती है। सुनो, मैं तुमसे कहता हूं, अनन्यास चिंतयन्तो माम ये जनाः पर्युपासते तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम्। जो लोग मुझ में एक निष्ठ होकर मुझे ही अपना सब कुछ मानते हैं और निरंतर भक्ति में लगे रहते हैं, उनकी हर आवश्यकता, उनका हर भय, उनकी हर सुरक्षा का भार मैं स्वयं उठाता हूं। तो जब भी तुम्हें लगे कि तुम अकेले हो, अपनी आंखें बंद करो और मुझे पुकारो। तुम्हारा ये मौन संवाद ही हमारी सच्ची संगति है। धीरे धीरे तुम महसूस करोगे कि अकेलापन ओस की तरह सूरज में पिघल गया है और भीतर एक मधुर शांति उतर आई है। पर हे प्रिय, अकेलापन सिर्फ मेरे स्मरण से ही नहीं मिटता, उसे स्थायी रूप से मिटाने का एक और मार्ग है। जब मन इस संसार की हलचल में डगमगाना छोड़ देता है, जब सुख दुख, लाभ हानि, सफलता असफलता सब तुम्हारे लिए समान हो जाते हैं, तब कोई भी परिस्थिति तुम्हें तोड़ नहीं सकती। सुनो, ये मेरा वचन है। योगस्थः कुरु कर्माणि संगम त्यक्त्वा धनंजया सिद्ध्या सिद्धयोः समो भूत्वा समत्वम योग उच्यते। हे साधक, जीवन के हर कार्य को योगस्थ होकर करो। कभी आसक्ति से बंधो मत, कभी परिणाम का भय मत पालो। जब सफलता मिले तब भी मन शांत रहे, जब असफलता मिले तब भी मन शांत रहे। यही समत्व ही सच्चा योग है। और जब मन इस समत्व में स्थिर हो जाता है, तब कोई तुम्हें अकेला कर ही नहीं सकता, क्योंकि तुम तब अपने भीतर मेरे साथ पूर्ण हो जाते हो। याद रखो, मैं तुम्हारे भीतर की वही मधुर बांसुरी की धुन हूं जो हमेशा बजती रहती है। तुम सुनो या न सुनो, मैं तुम्हारे साथ हूं। जब भी तुम्हें लगे कि अकेलापन तुम्हें निगल रहा है, अपनी आंखें बंद करो और बस इतना महसूस करो कि तुम और मैं दो नहीं, एक ही हैं। फिर देखना, अकेलापन प्रेम में बदल जाएगा और मौन भी मेरे साथ की मधुरता से भर जाएगा। बोलो जय श्री कृष्ण।